أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما ربنا فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا واسعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله جی کل ہماری سورہ مومنون پوری ہو گئی تھی آج ہماری پارہ 18 ہے اور سورہ نور شروع ہو رہی ہے سورہ نور سورہ احزاب اور سورہ نساء یہ تین صورتیں ایسی ہیں جن میں عورتوں کے خصوصی مسائل معاشرتی زندگی کے متعلق جو ہے بہت سی اہم تفصیلات اس میں بیان کی گئی ہیں اور قرآن کریم کی ساری ہی صورتیں اللہ کی نازل کردہ ہیں لیکن اس صورت کے بارے میں ہے کہ اس صورت میں بیان کردہ احکامات کی اہمیت بہت بہت زیادہ ضروری ہے اور بدکاری کی ابتدائی سزا جو اسلام میں بتائی جاتی تھی جو سورہ نساء کی آیت نمبر 15 میں آ چکا ہے اور اس میں کہا گیا تھا کہ جب تک مستقل سزا مقرر نہ کی جائے گی ان بدکار عورتوں کو گھر میں بند رکھو لیکن جب سورہ نور کی آیات نازل ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ فرمایا تھا اس کے مطابق بدکار مرد اور عورت کی مستقل سزا اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دی ہے وہ تم مجھ سے سیکھ لو اور وہ ہے کنوارے غیر شادی شدہ مرد اور عورت کے لیے 100 کوڑے اور شادی شدہ مرد اور عورت کے 100 کوڑے اور سنگساری کے ذریعے اس کو مارنا بہرحال ہم یہ دیکھتے ہیں سورہ نور جو ہے مدنی سورت ہے اور یہ غزوہ بنی مستلق کے بعد 6 ہجری میں نازل ہوئی اور غزوہ بنی مستلق غزوہ احزاب یا غزوہ خندق کے بعد پیش آیا تھا تو غزوہ خندق کے موقع پہ اتحادی کافروں کا لشکر 10,000 کے لگ بھگ تھا اور یہ لشکر 1 ماہ کے بعد ناکام واپس لوٹے تھے اس موقع پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آج کے بعد قریش ہم پہ حملہ آور نہیں ہوں گے بلکہ ہم ان پہ حملہ آور ہوں گے جس کا واضح مطلب تھا کہ اسلام اور اسلامی ریاست اتنے مضبوط اور اتنے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو چکے ہیں کہ کفر کی تمام قوتیں جن میں مشرقین مکہ بلکہ دوسرے مشرق عرب قبیلے اور مدینہ کے یہود اور منافقین سب شامل تھے لیکن اب ان میں اتنی سکت نہیں رہی تھی کہ سب مل کر بھی مدینہ پہ حملہ آور ہو سکے تو میدان جنگ میں مات کھانے کے بعد ان لوگوں نے یہ حربہ اختیار کیا کہ کسی طرح اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کر کے ان میں پھوٹ ڈالی جائے اور ان کی طاقت کو کمزور بنایا جائے وہ کہتے ہیں نا ڈیوائڈ اینڈ رول والا انہوں نے حساب کیا کہ پھوٹ ڈلوائی جائے بچپن سے ہم لوگ پڑھتے آ رہے ہیں کہ یونٹی اسٹرینتھ منافق چونکہ مسلمانوں کے اندر گھسے ہوئے تھے اس لیے انہوں نے بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا ابھی رئیس المنافقین نے اس سازش کے تحت 2 کارنامے سر انجام دیے یہ میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتا رہی ہوں سورہ نور کی کہ جب یہ نازل ہوئی تو اس کی بیک گراؤنڈ کیا تھی کہ بنی مستلق کے جو منافقین تھے انہوں نے جو بنی مستلق سے واپسی پہ سفر کے دوران عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین نے اس سازش کے تحت 2 کارنامے انجام دیے پہلا تو کچھ یوں تھا کہ اتفاق سے انصار اور مہاجرین میں کچھ جھگڑا شروع ہو گیا تو عبداللہ بن ابی نے اس واقعے کو اتنی ہوا دی اور جاہلی حمیت سے کام لے کے انصار اور خاص طور پہ جو منافقین تھے ان کو اتنا مطلب ان کو ورغلایا کہ قریب تھا کہ ان میں لڑائی چھڑ جائے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع ہوئی تو اپنے فوراً موقع پہ پہنچ کے حالات کنٹرول کیے اور اسی دوران عبداللہ بن ابی نے بہت کچھ غلط باتیں کی جس کا تفصیلی ذکر سورہ منافقون میں جو ہم پڑھ چکے ہیں آ چکا ہے ہوتا یہ ہے کہ جب آپ دو فریقین میں صلح ہو جاتی ہے نا جنرلی اب یہ اس بات کو اگر اپنی پریکٹیکل لائف میں لے کر آئیں تو ہوتا یہ ہے کہ جو تیسرا فریق ہوتا ہے نا وہ تو خوش ہو رہا تھا کہ یہ دو فریقین کی آپس میں لڑائی چل گئی آپ اپنے خاندان میں دیکھیں ایسے بہت سے کریکٹرز آپ کو نظر آئیں گے اب وہ جو تھرڈ کریکٹر ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ان دو میں دوستی کیوں ہو گئی تو کیا کرے گا
तभी एक के पास बैठेगा और वो पुरानी पुरानी गड़े मुर्दे बातें याद कराएगा, देखो फलाना टाइम तुम इसने ये कहा था। फिर दूसरे के पास बैठेगा, उसको ये समझाएगा कि देखो तुमने फलाने टाइम उसने तुम्हारे बारे में ये कहा था। तो वो जिसको कहते हैं ना इश्तियाल दिलाना शुरू कर देते हैं, वो जो बातें जिनको उन्होंने मिट्टी डालकर जो सुलह भी कर ली होती है, वो बार बार वो चंगारियों को खरीदते हैं। ये मुनाफिकीन का काम होता है ताकि लड़ाई भड़ाई की सूरत हाल बयार रहे। तो यही काम उन्होंने यही किया कि उन्होंने अंसार को मतलब इतना भड़काया था कि वो जिसको कहते हैं ना कि वो उनको इतना इश्तियाल दिलाया। और दूसरा काम उन्होंने ये किया कि हजरत आयशा रजील तालन पे तोहमत लगाई। ये हम इंशाल्लाह ताला शायद आज की क्लास में हो या शायद अगली क्लास में हम पढ़ेंगे वाकया इफ्क। और इस वाकया का इन मुनाफिकों ने इस कदर प्रोपोगंडा किया कि बाद मुसलमान भी इस प्रोपोगंडा से मुतासर हो गए। और बहरहाल ये हजरत आयशा पे एक तोहमत थी, और ये तोहमत जो थी उसकी अफवाहें पूरा महीना फैलती रही, और तमाम मुनाफिकीन एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे कि बात जितनी फैल सकती है फैल जाए। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा एक महीना परेशान रहे, और एक माह बाद अल्लाह सुबहाना ताला ने सूरे नूर नाजिल फरमाई, जिसमें हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो की बरात, उनकी पाक दामनी के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, और मुसलमानों के लिए नहायत मुफीद अहकाम और नसीहतें इसमें की। तो ये मैंने आपको बैकग्राउंड बताया सूरे नूर का। अब हम शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सूरतुन अनजलनाहा, ये सूरत है, अनजलनाहा हमने नाजिल किया इसको, व फरजनाहा और हमने फर्ज किया इसको, व अनजलना और हमने नाजिल किया फीहा इसमें आयातिम आयात बय्यिनातिन रोशन लअल्लकुम ताकि तुम तज़क्करून तुम याद रखो तुम जिक्र करो। ये मैं नेक्स्ट पेज आपको शेयर कर देती हूँ। तो इन आयात का अभी पहली आयत जो हमने पढ़ी उसमें इसका बा मुहावरा मतलब है कि ये एक सूरत है जिसको हमने नाजल किया, इसके अहकाम को फर्ज कर दिया, इसमें वाजिया वाजिया यानी कि रोशन आयात, रोशन वाजिया अल्लाह ताला ने आयतें नाजिल की ताकि तुम याद रखो, यानी कि किसी तरह की एम्बिगिटी नहीं है, जो इसमें अहकामात हैं इंतहाई क्लियर और इजीली अंडरस्टैंड आप कर सकते हैं। तो इस सूरत की पहली जो आयत है इसमें आप देखें कि 3 बार तकरार की कि इस सूरत में नाजल करदा अहकामात की अहमियत को उजागर किया गया। अब क्या वो 3 दफा तकरार की, आप देखें इसमें क्या लिखा था, हमने नाजल किया, हमने फर्ज किया, फिर हमने नाजल किया ये रोशन आयात को ताकि तुम क्या करो, जिक्र करो, ताकि तुम याद दहानी हो जाए, तुम्हारे लिए रिमाइंडर हो जाए, तुम भूल ना जाओ। आयात में क्लियर कट बताया गया है कि इनमें किसी तरह का अभाम नहीं है, क्लियर है, इजी टू अंडरस्टैंड है। अब आगे आयत नंबर 2 देखें, अज़ानियातू, जानिया बदकारी करने वाली औरत, वह जानी और बदकारी करने वाला मर्द, जो त आखिर में लग जाती है तो वो जानी औरत हो जाती है। फा फजलिदू, पस मारो कोड़े लगाओ, ये लफ्ज है जिल्द से, जिल्द तो ये है, तो यहां पे क्या है, कोड़े मारो लगाओ उनको, जरब दो। कुल्ला हर वाहिदिन एक को, मिन हुमा इन दोनों में से, मीआता 100, जल्दातिन दुर्रे, यानी पता नहीं जल्द जल्द जल्दा से है दुर्रे, वाला और ना ताखुजुकुम, ताखुस्कुम तुम अखज करो, तुम आओ, बिहिमा इन दोनों पे, राफतुन राफतुन एक नया वर्ड है अभी तक, राफा कहते हैं तरस खाने को, मेहरबानी को,
नरमी के लिए, राफा फी दीन इल्लाही, अल्लाह के दीन में या अल्लाह ताला के कानून में, इन कुंतुम अगर हो तुम तो मिनून ईमान रखते, बिल्लाही अल्लाह पे, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पे, वल यशहद वामने और लमने अलबत्ता और अलबत्ता, यशहद गवाही दो या चाहिए कि मौजूद हो, अजाबहुमा इन दोनों के अजाब पे, इन दोनों की सजा पे, ताइफातुन एक ही जमात, मिनल मोमिनीन मोमनों में से। आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि बदकारी करने वाली औरत और बदकारी करने वाले मर्द, जब इनकी बदकारी साबित हो जाए तो दोनों में से हर एक को 100 दर्रे मारो, कोड़े मारो। अगर तुम अल्लाह और रोजे आखिरत पे ईमान रखते हो तो शरय अल्लाह के हुक्म में तुम्हें इन पे हरगिज तरस नहीं आना चाहिए, और चाहिए इनकी सजा के वक्त मुसलमानों के एक जमात भी मौजूद हो। अब इस आयत में जना के मफहूम से तो सब वाकिफ हैं, मतलब कि किसी मर्द और औरत का बगैर निकाह के फिजिकल रिलेशन कायम करना जना कहलाता है, और ये एक अखलाकी जुर्म भी है और एक मजहबी जुर्म भी है। एक जमाने से लोग इस पे मुत्तफिक है कि ये एक माशरती ऐब है और जुर्म साबित होने पे सजा जरूर मिलनी चाहिए, और इसके ये जुल्म सजा मिलनी चाहिए, ताकि अब यहाँ पे इस आयत में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वल यशहद अजाबहुमा ताइफातुन, इन दोनों को जब अजाब या सजा दी जाए तो एक ग्रोह के सामने हो, यानी कि ये सबके सामने हो, ताकि लोग इबरत पकड़ें। जिन लोगों के अंदर बुराई का रुझान है तो वो डर कर अपनी इस्लाह कर लें, और मुजरम भी ये सबक सीख लें। तो अल्लाह ताला का ये हुक्म कि मुजरम को सजा अलल अलान दी जाए, वजह इसकी क्या थी, लॉजिक इसका क्या था, कि माशरे की इस्लाह हो सके। तो जना की सजा से मुतालिक जो पहला हुक्म, जैसे मैंने बताया, सूरह निसा की आयत नंबर 15 और 16 में नाजिल हुआ, जिसका तर्जमा कुछ यूं है कि तुम में से जो औरतें बदकारी की मुर्तकब हों, उन पर 4 मर्दों की गवाही लाओ, फिर अगर वो चारों गवाही दे दे तो तुम ऐसी औरतों को घरों में बंद रखो ताकि वो मर जाएं, या फिर अल्लाह ताला इनके लिए दूसरी राह मुकर्रर कर दे। फिर जो 2 मर्द तुम में से इस जुर्म का इर्तकाब करे तो इन दोनों को ईजा दो। तो इसे हमें समझ आता है जो हमने सूरह नूर की आयत पढ़ी नंबर 1, कि मर्द और औरत दोनों को, दोनों के लिए है कि इब्तदाई सजा उनको ईजा पहुंचाना है। इसमें लानत मलामत भी आ जाती है और मारपीट भी शामिल हो जाती है। लेकिन इसमें औरतों के लिए एक अजाफी हुक्म है कि उनको ताजीज जिंदगी तक उन्हें घर में नजरबंद रखा जाए। अब ये जो हुक्म सूरह नूर में उतारा था, ये हुक्म आरजी था अगले हुक्म आने तक, और ये सजा हुकूमत से नहीं बल्कि माशरे से ताल्लुक रखती है। तो जब 6 हिजरी में वाकया इफ्क आया, वो इंशाल्लाह ताला वाकया इफ्क पढ़ेंगे, वो क्या था, तो उसके बाद हो गया कि सिर्फ कवारे जानी के लिए, खां वो मर्द हो या औरत है, यानी कि जानी ना निकाह करे मगर जानिया या मुशरका औरत के साथ, और जानिया निकाह ना करे मगर जानी या मुशरक मर्द के साथ, और मोमनों पर यह चीज हराम कर दी गई है। अब देखते हैं कि इस आयत में जिन जानियों का जिक्र किया जा रहा है, जिनके साथ निकाह की ममानियत है, ये ऐसी सूरत मुमकिन है कि वो मर्द और औरत गैर शादीशुदा। अब कोड़ों की सजा सिर्फ कंवारे मर्द और औरत के लिए क्यों है? जानी मर्द से निकाह का हक सिर्फ जानिया औरत को दिया गया। अब वो औरत पहली अगर शादीशुदा है तो जना के बाद इसका मुस्तहक कोई जानी ही हो सकता है। अब इसके पहले हस्बैंड का तो कोई कसूर नहीं कि वो जानी औरत के साथ अपनी जिंदगी आगे गुजारे। तो हम ये देखते हैं, इसको आयत को हम दोबारा देखते हैं, आयत नंबर 2, कि बदकारी करने वाली औरत और बदकारी करने वाले मर्द,
जब इनकी बदकारी साबित हो जाए तो दोनों में से एक को 100 दर्रे मारो। इन्हीं के अनमेरिट अगर वो है जानी मर्द और औरत तो उसको है 100 कोड़े। अगर वो मैरिड है जानी मर्द या औरत तो उसको अल्लाह ताला ने मजीद सजाओं के साथ अल्लाह ताला ने बताया है, क्योंकि वो मैरिड होते भी अल्लाह ताला ने उसको एक राइट, अल्लाह ताला ने उनको मकाम दिया था कि वो अपनी फिजिकल नीड्स पूरी कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो हराम काम में इन्वॉल्व हो गया तो अल्लाह ताला ने उसके साथ उसको संसार करने का भी हुक्म दिया गया कोड़ों के साथ साथ। तो फिर हम देखते हैं कि अगर तुम अल्लाह और आखरत पर ईमान रखते हो और शरे खुदा के हुक्म में तुम्हें इन पर हरगिज तरस नहीं आना चाहिए, और फिर बात क्या की जा रही है कि जब इनको सजा दी जाए तो बिल्कुल तरस नहीं करता, और फिर जो सजा दी जाए इसे एक ग्रोह के सामने यानी कि लोगों के सामने दी जाए ताकि इबरत हासिल हो। अब देखते हैं आयत नंबर 3, अजानी बदकार मर्द ला नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट सूरत है और बहुत इसमें अहकामात हैं और बड़े खोल खोल के अल्लाह ताला ने चीजें अल्लाह ताला ने यहाँ पे जो बयान की हुई है, और उसमें अल्लाह ताला ने यहाँ पे जो जना के बारे में कहा जा रहा है, और आप देखते हैं कि आजकल के जमाने में जना का नाउज बिल्ला एक फैशन एक किस्म का बन गया है जिसमें आजकल के लोगोज बना लिए कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। तो इस्लाम ने सबसे पहले फहाशी के जराए का सद्देबाप किया है। सूरह अहज़ाब जो इस सूरत से तकरीबन 1 साल पहले नाजिल हुई, इसमें मुसलमान औरतों को हुक्म दिया गया कि वो महरम रिश्तेदारों के अलावा किसी के सामने अपनी जीनत को जाहिर ना करें, और उनका असल मुकाम उनका घर है, लिहाजा वो दौरे जंगल की तरह घर से बाहर अपनी जेब और जीनत का इजहार नहीं कर सकती, और अगर जरूरत पड़ जाए तो बड़ी चादर ओढ़कर जा सकती हैं। फिर इस सूरह नूर में मजीद ऐसे अहकाम दिए गए जो फहाशी के सद्देबाप का जरिया था, यानी कि अल्लाह ताला फहाशी को खत्म करना चाह रहे थे। तो माशरे में जो लोग खां वो औरतें हैं या मर्द हैं, गुलाम हैं या लौंडियां हैं, बेवा हैं या मुतलका औरतें हैं, ये ऐसे मर्द जिनकी बीवियां फौत हो गई हैं, इन सब के अल्लाह ताला कहते हैं कि निकाह कर दिए जाएं, और निकाह के सिलसिले में उनको तमाम सहूलियात प्रोवाइड की जाएं, और इसके बावजूद भी अगर लोग मेहर की रकम या बीवी का नान और नफके की ताकत नहीं रखते तो इन्हें पाक दामन रहने के लिए रोजा रखने की हदायत दी गई। अब ये जो सेक्सुअल नीड्स है ये इंसान की बेसिक इंस्टिंक्ट है, हर मर्द और औरत के साथ लगी हुई है। तो एक तो इसमें अल्लाह ताला मैसेज ये दे रहे हैं कि अगर एक बंदा एक वैसे भी अल्लाह ताला ने रेमेडी बताई हुई है कि अगर इंसान एक बहुत ज्यादा उसका सेक्सुअल अरोजल हो रहा है तो उसके तोड़ के लिए अल्लाह ताला ने कहा है कि वो बहुत ज्यादा रोजे रखे, और दूसरा अल्लाह सुबहाना ताला ने कहा है कि ये जो नेचुरल आपका बेसिक इंस्टिंक्ट है उसको बच्चे और बच्चियों के ये शादियां कर देनी चाहिए। हम लोग एक अनसीन फ्यूचर और पता नहीं पाँव पे खड़ा हो जाए या फलानी एजुकेशन, हम उनकी शादियां डिले पर डिले करते जाते हैं, और हम जितनी डिले करते हैं उतनी ही उनके पास फहाशी के जराए आना शुरू हो जाते हैं। अब वो अपनी वो पावर अपनी वो एनर्जी कहाँ पे निकालें? तो फिर इस तरह ये जना वाला काम जो होता है ये नाउज बिल्ला ये इस तरह जो होता है रवाज पा जाता है। तो अब वो अपनी शहवत की तकमील का उन्हें कोई तो जरिया निकालता है, तो लिहाजा कुरान ने ऐसे लोगों के जना के जुर्म को असल बुनियाद करार दिया है, और जहां शादीशुदा मर्द और औरत का जना है तो ये एक लिहाज से असल जुर्म से ज्यादा शदीद है, क्योंकि एक तो ऐसे अशकास यानी कि जो मैरिड लोग हैं अपने निकाह के मुआहदे की अहचिक नहीं करते हैं, दूसरा एक जायज तकमील ख्वाहिश सबब मौजूद होने की बजाय यानी कि उसके बीवी ये शोर होने के बावजूद वो एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करके एक जुर्म का इर्तकाब करता है, तो ऐसे लोगों की सजा भी शदीद तर होनी चाहिए। तो जैसे पहले होता था ना कि जान के बदले जान, आंख के बदले आंख, नाक के बदले नाक, और कान के बदले कान, और दांत के बदले दांत, और जख्मों का भी कसास होगा, ये हुक्म बनी इसराइल को दिया गया था, और मुसलमानों को आजा
और ज्वारा की कसास के मुतालिक को अलग कोई हुक्म नहीं दिया गया, और इसके बावजूद ये काम हमारी शरीयत का हिस्सा है। अब हम देखते हैं कि इसी तरह एक यहूदी और यहूदन के जना का मुकदमा आपके पास आया। ये दोनों शादीशुदा थे। यहूद ये मुकदमा आपके पास इसलिए लाए थे कि मौसमी शरीयत में, यानी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में इसकी सजा रजम है, तो उनको लग रहा था कि शायद शरीयत इस्लामी में इसकी सजा कुछ नरम हो जाए। तो उन्होंने मुकदमा पेश किया कि अगर इसका फैसला रजम की सूरत में दिया गया तो कबूल ना करेंगे, अगर इसका फैसला और दिया गया तो हम कबूल कर लेंगे। जैसे कि सूरह माईदा की आयत नंबर 41 में भी यही बात है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद से तौरात मंगवा ली, और इसमें रजम के देखें कि इसमें रजम का हुक्म मौजूद है कि नहीं। तो इनमें से एक बहुत बड़े आलम दीन थे, तो उन्होंने एतराफ कर लिया कि शादीशुदा मर्द और औरत के जना की सजा रजम ही है तौरात में। चुनाचे आपने इन दोनों को रजम का फैसला दे दिया और फरमाया, या अल्लाह मैंने तेरे एक ऐसे हुक्म को जिंदा किया है जिसे इन लोगों ने मुर्दा यानी के मतरूकुल अमल यानी कि इसको छोड़ दिया था। आप देखें कि अल्लाह ताला के हर हुक्म में बहुत मसलहत और बहुत ज्यादा इसमें हिकमतें होती हैं। अब हम देखते हैं, अब रजम से मुतालिक कुछ हम चीजों को हम डिस्कस करते हैं। माज बिन मालिक असलमी के रजम का वाक्य बुखारी में कई चैप्टर्स में लिखा गया है। सैयदना अबू हरेरा फरमाते हैं कि एक शख्स माज बिन मालिक असलमी, गौर से सुनिएगा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में थे। उसने आपको आवाज दी और कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जना की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ से मुंह फेर लिया, यानी कि जैसे कहते हैं इग्नोर किया, यहां तक कि उसने चार मरतबा यही अल्फाज कहे। जब उसने चार मरतबा अपने खिलाफ गवाही दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अपने पास बुलाकर पूछा, क्या तुम मजनून तो नहीं हो? कहने लगा, नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरा निकाह हो चुका है? उसने कहा, जी हाँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद सवाल किया कि निकाह के बाद तू सोबत भी कर चुका है? उसने कहा, जी हाँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, शायद तूने बूसा लिया होगा या मसास किया होगा या आंख से देखा होगा। तो उसने कहा, नहीं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ साफ नंगे अल्फाज में पूछा, क्या तूने दखूल किया था? उसने कहा, जी हाँ। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि इसको ले जाओ और रजम करो। फिर हम लोगों ने इसको ईदगाह में ले जाके रजम किया, और जब इसे पत्थर पड़े तो भाग खड़ा हुआ। हमने इसे मदीना के पथरीले मैदान में जा पकड़ा और इसे रजम कर डाला। और बाद में इस वाक्य की इतला जब आपको दी गई तो आपने फरमाया था कि जब वो भाग खड़ा हुआ था तो तुमने इसे छोड़ दिया होता। ये बुखारी की रवायत है। तो यहां से हमें पता चलता है कि अगर एक इंसान जना करता है तो उसको कितने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत क्लियर कट करके उसे पूछा कि तुम्हें वाकई, और जब उसने कन्फेस कर लिया तो फिर उसको रजम का हुक्म दे दिया गया। अच्छा जी, अब आपके जहन में आ रहा होगा कि रजम क्या होता है। रजम देखें जो वही चीज है जो हम हज का एक रुकन है, रजम करना। रजम में हम क्या करते हैं, शैतान को हम कंकरियां मारते हैं। मारते हैं कि नहीं, वो एक उनने शैतान एक बनाया हुआ है, उसको पर्सोनिफाई किया कि ये शैतान का है। तो इसी तरह रजम भी क्या है, पत्थर मारना, कि पत्थर मार के किसी को जलील और ख्वार करना, तो इसको कहते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक यहूदी और यहूदन लाए गए जिन्होंने बदकारी की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों से पूछा कि तुम अपनी किताब में इस जुर्म की क्या सजा पाते हो? वो कहने लगे, हमारे आलमों ने मुंह काला करना और दुम की तरफ मुंह करके सवार कराना और इसकी सजा बताई। अब ये जो था यहूदी जो लोग थे उन्होंने, जैसे अगर आप लोगों ने पढ़ा हो तो हमने देखा था, पढ़ा था कि यहूदी अपने आप को बहुत लाडला कहते थे, और उनके जो असूल थे यहूदियों के, यानी कि अपने यहूदियों अपनी जात के लिए और थे, और नॉन यहूदियों के लिए उनके असूल और थे।
लेकिन इस्लाम एक ऐसा मजहब है कि जिसमें अमीर गरीब छोटा बड़ा किसी का फर्क नहीं, तमाम हुक्म और अदल जो है वो बराबरी के हैं। तो जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जी रजम का क्या हुक्म है, तो उन्होंने इस तरह की एक एक्सक्यूज पेश कर दी कि मुंह काला करके और इस तरह उसको सवारी की जाए। ये सुन के अब्दुल्ला बिन सलाम कहने लगे, या रसूलुल्लाह इनसे तौरात तो मंगवाए। तौरात लाई गई तो एक यहूदी रजम की आयत पर हाथ रखकर इससे पहले और बाद की आयतें पढ़ने लगा। अब आप देखें कि कितने वो बेईमान थे कि उन्होंने उस किताब के सफे पे जिस पर रजम का हुक्म था उस पर हाथ रख लिया और उस हाथ से ऊपर की और नीचे की आयात पढ़ने लगे। अब्दुल्ला बिन सलाम ने इनसे कहा कि जरा अपना हाथ तो उठाइए। जब उसने हाथ उठाया तो नीचे रजम की आयात थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया तो वो दोनों रजम किए गए। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि ये दोनों, तो ये इन दोनों का फिर रजम किया गया। और फिर एक और वाक्य आता है कि हजरत अबू हरेरा जैद बिन खालिद दोनों कहते हैं कि हम एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे थे, इतने में एक शख्स खड़ा होकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की कसम देखकर आप किताब अल्लाह के मुताबिक हमारा फैसला फरमा दीजिए। यानी कि इतना एम्फसाइज किया कि हमारा फैसला फरमा दीजिए। ये सुनकर दूसरा फरीक जो कुछ ज्यादा समझदार था खड़ा होकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा फैसला किताब अल्लाह के मुवाफिक फरमाइएगा और बात करने की इजाजत भी दे दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा बताओ। कहने लगे, मेरा बेटा इस शख्स के पास नौकर था, इसने इसकी बीवी से बदफेली की, मैंने 100 बकरियां और एक गुलाम बतौर फदिया इसे दे दिया। इसके बाद मैं कई आलमों से ये मसला पूछा, वो कहते रहे कि तेरे बेटे को 100 कोड़े पड़ेंगे और 1 साल की जलावतनी होगी और इसकी बीवी को रजम किया जाएगा। आपने ये सुन के फरमाया कि इस परवरदिगार की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, मैं किताब अल्लाह के मुताबिक तुम दोनों का फैसला फरमाऊंगा। 100 बकरियां और गुलाम जो तूने दिए तुझे वापस होगा और तेरे बेटे को 100 कोड़े और 1 साल जलावतनी की सजा है और इसे अनीस बिन जहाक तवक्कल और जो सुबह इस दूसरे फरीक की बीवी के पास जाकर पूछ पूछा कि अगर वो इकरार करे तो उसे रजम कर देना। चुनाचे दूसरे दिन उस औरत के पास गए, उसने अकरार कर लिया तो अनीस ने इसे रजम कर दिया। हजरत बरीदा फरमाते हैं कि कबीला गामदिया की एक औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके कहने लगी, या रसूलुल्लाह मैंने जना की है, मुझे पाक कीजिए। आपने मुंह फेर लिया, जैसे हमने पहले भी पढ़ा था, एक शख्स आया था तब भी आपने मुंह फेर लिया था। जब दूसरा दिन हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर कहने लगी, शायद आप मुझे मांस की तरह लौटाना चाहते हैं, अल्लाह की कसम मैं हामला हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी नहीं, पहले बच्चा जन्म दे दो, बच्चा पैदा कर लो, फिर जब उसने फिर आना। फिर जब उसने बच्चा पैदा कर लिया तो बच्चे को एक कपड़े में लपेट के ले आई और कहा कि मैं अब बच्चा जन चुकी हूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जा तो इसको दूध पिला ले, यानी कि अभी ये मदर फीड इस बच्चे का हक है। तो उसने जब ये दूध छुड़वा ले तो फिर तब मेरे पास आना। और जब उस बच्चे की मदर फीड खत्म हो गई और जब दूध छुड़वा लिया तो बच्चे को लेकर आ गई, जिसके हाथ में रोटी का एक टुकड़ा था, और कहने लगी, ये है और मैंने इसका दूध छुड़वा दिया है, अब ये खाना खाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बच्चा एक मुसलमान के हवाले किया। फिर इसके मुतालिक हुक्म दिया कि इसके सीने तक गड़ा खोदा जाए और लोगों को इसे रजम करने का हुक्म दिया। हजरत खालिद बिन वलीद एक पत्थर लेकर आगे बढ़े और इसके सर पे मारा। खून के छींटे हजरत खालिद के मुंह पे पड़े तो आपने इस औरत को गाली दी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना खालिद को गाली देते सुना तो हजरत खालिद से फरमाया, खालिद ये क्या बात है, इस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, इस औरत ने ऐसी तौबा की है कि अगर टैक्स लेने वाला भी ऐसी तौबा करे तो बख्श दिया जाएगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा का हुक्म दिया, नमाज पढ़ी गई और फिर दफन की गई। मतलब ये वाक्या बताया जा रहा है कि एक ऐसी जानी औरत जिसने खुद कन्फेस किया कि मेरे से गुनाह का काम हो गया और उस गुनाह के काम से मैं प्रेग्नेंट भी हो गई,
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खुद पेश हुई कि आप मुझे सजा दे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि आपका अखलाक मशहूर है, आपकी नरमी मशहूर है, आपने देखा कि अभी वो औरत को बच्चा पैदा होना है तो इस वक्त सजा देना उसके बच्चे के लिए नुकसानदायक था। आपने कहा कि नहीं, पहले बच्चा को पैदा करो, और जब बच्चा पैदा हो गया तो फिर अल्लाह के रसूल ने ये देखा कि ये एक बच्चे का हक है कि वो अपनी मदर फीट को ले। उन्होंने कहा नहीं, पहले तुम इसकी मदर फीट, उसका दूध जब छूट जाए तब आना। और फिर वो जब आई तो फिर आपने वो बच्चा लेके उनको रजम का हुक्म दिया गया। और ये औरत को रजम करने का हुक्म दिया जाता है कि उसको गड़ा खोद के ना, तो उसको वहां पे करके और फिर वो पत्थर मारे जाते हैं। हजरत अबादा बिन साबत कहते हैं, सामत कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझसे शरा की बातें सीख लो। अल्लाह ने जानी औरतों के लिए एक राह निकाली है, जब कवारा कवारी से जना करे तो 100 कोड़े और 1 साल की जलावतनी है। और अगर वही बात है जैसे मैंने बताया, अगर मैरिड हो तो उसके साथ क्या है, ये इन्हीं सजाओं के साथ एक रजम भी साथ ऐड हो जाता है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ने फरमाती हैं, ये इस बात पे मारे थे कि एक औरत ने चोरी की, कुरैशी मखजूमी औरत थी, तो कुरैशियों को फिक्र हुई कि अब इसके हाथ काटे जाएंगे। और उन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई सिफारिश करते हैं। और उन्होंने कहा उस सिफारिश के लिए भी उन्होंने उसामा बिन जैद को कहा कि आपके बड़े लाडले हैं तो शायद आप उनकी बात सुने। तो फिर आपने खुतबा दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहले लोग सिर्फ इस वजह से तबाह हुए कि जब उनमें से कोई शरीफ और मुअज्जज चोरी करता तो उसको छोड़ देते, और जब कोई कमजोर चोरी करता तो उस पर हद कायम करते। अल्लाह की कसम, अगर फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चोरी करती तो मैं इसके भी हाथ काट देता। अब ये वो वाकया है जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, और यहाँ पे हमें इस्लामी सजाओं की थोड़ी सी हकीकत पता चलती है। इसमें हम देखते हैं कि एक होती है हद, एक होती है ताजीर। हद वो होती है जो अल्लाह ताला ने नाफिज कर देते हैं, जो अल्लाह की शरीयत है उसको कह देते हैं हद। और ताजीर वो होती है जो आपकी गवर्नमेंट जो भी आपको एक सजा देती है। तो हम ये देखते हैं कि दुआ मांगते अल्लाह ताला हमारी जो है यहाँ पे शरीयत नाजिल कर दे। अगर ये शरीयत नाजिल हो चुकी होती अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप देखते हैं कि इस वक्त जना की रेशो बहुत कम होती। आप देखें ना कि अगर किसी ने जना का काम किया हुआ, बार बार आपको लफ्ज बड़ा ऑड लग रहा होगा, तो अगर किसी ने ऐसा काम किया, और आप देखते हैं कि आजकल नाउज बिल्ला आजकल तो बच्चियों तक को नहीं छोड़ते, बच्चियों को क्या, लड़कों को भी नहीं छोड़ते आजकल। इंसान जो है ना उसकी सतह हैवानियत से भी गिर गई है। वो अपनी जब उसकी सेक्स इंस्टिंक्ट रोजल होता है, वो ये नहीं देखता कि मेरे सामने कोई लाश पड़ी हुई है, मेरे सामने कोई जानवर है, मेरे सामने कोई छोटी बच्ची है, मेरे सामने कोई लड़का है। वो अपनी जो हवस है वो उसे पूरी करता है। और आप देखते हैं कि आजकल हमारी सोसाइटी में नाउज बिल्ला किस कदर इनसिक्योरिटी, हम छोटी छोटी बच्चियों को, 4-4, 5-5 साल की बच्चियों को भी हम 2 मिनट के लिए उनको हम स्पेयर नहीं कर सकते। इतना डर लगता है कि खुदा ना खास्ता कुछ माजरा ना हो जाए। ज़ैनब और बहुत से वाकयात हमारे पाकिस्तान में, अगर ये अल्लाह ताला की जो हद है ये नाफिज हो जाती कि इसमें रेपिस्ट को अलन अलान सबके सामने कोड़े मारे जाते, इसको मुल्क बदर किया जाता, तो सब लोग नसीहत हासिल कर लेते, इबरत पकड़ लेते कि नहीं। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जैसे कोई मुकदमा होता है, अव्वल तो कोई मुकदमे ऐसे करते ही नहीं है, अंदर अंदर गायब हो जाते हैं कि भाई इज्जत का मसला, बात उछाली ना जाए। और यहाँ पे आई एम वेरी सॉरी टू से कि जो हमारे मीडिया वाले लोग हैं, इसमें वो जो ब्रेकिंग न्यूज देते हैं ना, फलाने फलाने बच्चे का रेप हुआ, ऐसे तस्वीरें, क्लोजअप, इंसान उनकी फैमिली के उस बच्चे के लिए कितनी एम्बेरसमेंट रखी सारी जिंदगी के लिए, और वो उस चक्कर में कि जी ब्रेकिंग न्यूज, सबसे पहले हमने न्यूज ब्रेक की। बात यह है कि अगर ये सजा हो तो इबरत पकड़ेगा ना पकड़े। जब किसी को कुछ ऐसा गलत जहन में आए तो उसको फौरन वो याद आ जाए कि वो फलाने बंदे को सब लोगों ने देखा था, कितनी इंसल्ट और किस तरह उसको कोड़े मारे गए थे, किस तरह उसके साथ सलूक हुआ था। ऐसी इंसल्ट का सोच के इंसान रुक जाता है।
इसीलिए कहा जाता है कि शरीयत नाफिज होनी चाहिए। हजरत अब्बास फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अच्छा आगे ये लियान का भी मसला है, वो मैं आगे आयत आती है उसमें हम बात करते हैं। हजरत अली फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन शख्स मरफू अल कलम है, यानी कि इन पर तकलीफ शरई नहीं है, सोया हुआ यहां तक के वो बेदार हो जाए यानी कि उनकी पूछ नहीं है, दूसरा बच्चा यहां तक के बालिग हो जाए, और तीसरा मजनू कि यहां तक कि उसको अकल आ जाए। ठीक है जी, तो ये तीन थोड़े से एग्जेम्प्टेड केसेस हैं। फिर हम देखते हैं हज़रत आयशा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहां तक हो सके मुसलमानों से हदूद को टालने की कोशिश करो, और मुजरिम की रहाई की कोई भी शक्ल नजर आ रही हो तो उसे छोड़ दो, इसलिए हाकम अगर मुजरिम को माफ कर देने में गलती करे तो ये उससे बेहतर है कि सजा देने में गलती करे। यानी कि इतना खूबसूरत मजहब है, इतनी एक्सक्यूजेज, इतनी रुख्सतें, इतनी आसानियां। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने किसी मुसलमान की कोई मुसीबत दूर की, अल्लाह आखरत की मुसीबतों में से एक मुसीबत उसे दूर कर देगा, और जिसने किसी मुसलमान का ऐब छुपाया अल्लाह ताला दुनिया और आखरत में इसका ऐब छुपाएगा, और जब तक कोई शख्स अपने भाई की मदद में लगा रहेगा अल्लाह उसकी मदद करता रहेगा। ये अभी तक जो भी मैं पढ़ी हूँ तिर्मिजी की अहादीस है और ऑथेंटिक अहादीस के मफहूम है। फिर हम देखते हैं कि हजरत इब्ने उमर कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोड़े भी लगाए और जिला वतन भी किया, और हजरत अबू बकर और हजरत उमर ने कोड़े भी लगाए और जिला वतन भी किया, यानी कि ये खुल्फाए राशिदीन से ये मामला चल रहा है। अब दौरे नबी में कहते हैं कि एक औरत फजर की नमाज के इरादे से निकली, इसे एक मर्द मिला जिसने इसे छुपा लिया, फिर इसे अपनी हाजत पूरी की और वो चीखने लगी तो मर्द भाग गया। इत्तफाक से एक और आदमी उसके पास से गुजरा, उसने उस औरत से कहा कि इस शख्स ने मेरे साथ ऐसा और ऐसा किया है। फिर कुछ महाजर वहां से गुजरे, औरत ने फिर वही अपनी जुल्म की दास्तान दोहराई। लोगों ने इस मर्द को पकड़ लिया जिसके मुतालिक औरत का गुमान था कि उसने बदफेली की है, मगर हकीकतन वो जानी ना था, और इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके रजम का हुक्म दिया। अब वो शख्स खड़ा हुआ जिसने जना किया था, यानी कि मिस अंडरस्टैंडिंग होगी, उन्होंने गलत बंदे को पकड़ लिया, तो वो जो जिसने एक्चुअली रेप किया था वो खड़ा हो गया कि या रसूल अल्लाह असल मुजरिम मैं हूं। आपने औरत से फरमाया तुम चली जाओ, अल्लाह ने तुझे जबर की वजह से बख्श दिया, यानी कि एक होता है मर्जी के साथ। अब वो औरत को जबर के साथ किया गया था, तो मुल्जिम से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी बात की, फिर मुजरिम के मुतालिक फरमाया कि इसे रजम कर दो, और नेज फरमाया कि इस शख्स ने ऐसी तौबा की है कि अगर तमाम शहर वाले ऐसी तौबा करें तो उनकी तौबा कबूल हो जाए, यानी कि रजम के साथ उसने सच्चे दिल से अपनी तौबा भी कर ली। अच्छा, अब हजरत बहजाद बिन हकीम अपने बाप से, वो अपने दादा से रवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों को एक इल्जाम में कैद भी रखा था, और हजरत नुमान बिन बशीर के पास कबीला कलाई के लोग आए और कहा कि एक जुलाहों ने हमारा सामान चुरा लिया है। नुमान ने उन जुलाहों को कुछ दिन कैद में रखा और फिर छोड़ दिया। फिर कलाई लोग फिर नुमान के पास आए और कहने लगे आपने जुलाहों को छोड़ दिया, इनका इम्तिहान ना लिया? तो नुमान ने फरमाया क्या तुम ये कहना चाहते हो कि मैंने मार दूं, मगर देखो अगर तुम्हारा सामान इनके पास निकल आया तो खैर, वरना मैं इसी कदर तुम्हारी पीठ पर मारूंगा, यानी कि अगर गलत इल्जाम लगाया। ये अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है कि हम लोग समटाइम बगैर वजह के, बगैर शहादत के खामखा लोगों पर इल्जाम लगाते रहते हैं, ये इसने काम कर दिया। सैयद अबू उमैया मखज़ूमी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक चोर आया जो चोरी का इकरार कर रहा था लेकिन इसके पास माल नहीं था। आपने इसे फरमाया मैं तो नहीं समझता कि तूने चोरी की होगी, वो कहने लगा नहीं मैंने चोरी की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसको ले जाओ और इसका हाथ काटो और फिर लाओ। लोग इसे लेकर गए और उसका हाथ काटा फिर लेकर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह,
चुनाचे उसने ये दुआ की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या अल्लाह इसकी तौबा कबूल कर। तो आप ये देखें कि बड़ा सा बड़ा गुनाह हो जाए, अल्लाह ताला को पसंद क्या आता है कि फौरन आपको अपनी गलती पे पशेमानी हो, फौरन आप तौबा करें। वो कहते हैं ना, एक बंदा कहता है एट द एंड पे सारा दिन मैं जो मर्जी फजूल काम कर लूं, रात में एक माफी मांग के ललका, जो जैसी गलती हो, जैसी आपका कॉन्शियस आपको टटोले, फौरन अल्लाह से माफी मांग लिया करें। सईदा सफवान बिन उमैया से रवायत है कि उन्होंने खाना काबा का तवाफ किया, नमाज पढ़ी, फिर अपनी चादर तय करके सर के नीचे रख के सो गए। चोर आया और चादर इनके सर के नीचे से खींची और उनकी आंख खुली तो दौड़कर चोर को पकड़ लिया। यानी कि आप सोचें कि उस जमाने के चोर भी क्या थे और क्या हालात थे, कि वो चादर, वो सोए हुए शख्स की चादर चोरी करना चाह रहे थे। और कहते हैं वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए और बताया कि इसने मेरी चादर चुरा ली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चोर से पूछा कि तूने चादर चुराई है? वो कहने लगा हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो आदमियों से कहा कि इसे ले जाओ और इसके हाथ काट दो। तब सफवान कहने लगे यार रसूल अल्लाह, मेरी नीयत ये ना थी कि एक चादर के बदले इसका हाथ काट दे काटा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ये काम पहले करने का था। यानी कि ये हदें कायम की जाती तो आज चोरियों से, आज ये जो रेप हो रहे हैं, इन तमाम केसेस से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत ज्यादा फर्क पड़ा होता। सईदना अबू हैरा फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी मुल्क में इस्लामी कानून का जारी होना वहां के लोगों के लिए 30 दिन और एक रवायत के मुताबिक 40 दिन बारिश बरसने से बेहतर है। कितनी खूबसूरत बात है कि किसी मुल्क में इस्लामी कानून, सईदा अंस बिन मालिक कहते हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा हुआ था, इतने में एक शख्स आपके पास आया और कहने लगा या रसूलल्लाह, मैंने एक मुस्तौजब हद गुनाह किया, मुझे हद लगा दीजिए। आपने इसे कुछ नहीं पूछा। इतने में नमाज का वक्त आ गया, आप उसने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ चुके तो फिर वो शख्स खड़ा होकर कहने लगा कि या रसूलल्लाह, मुझसे एक गुनाह हो गया है, किताब अल्लाह के मुताबिक मुझे सजा दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तूने मेरे साथ नमाज नहीं पढ़ी? वो कहने लगा पढ़ी है। तो आपने फरमाया तो बस अल्लाह ने तेरा गुनाह या तेरी सजा को माफ कर दिया। ये भी एक बुखारी की रवायत है। अल्लाह इतना रहीम है, रहमान है। तो उसमें हम थोड़ा सा ये देखते हैं कि ये क्या हद की क्या शक्ल होती है कि कवारे मर्द और कवारी औरत, जैसे मैंने पहले भी बताया, 100 कोड़े और 1 साल की जलावतनी है, ठीक है जी। और जलावतनी से मुराद मुल्क बदर करना नहीं, बल्कि इतने फासले पे भेजना जिसको शरी इस्तिलाह में सफर कहा जाता है। और इस जलावतनी का मकसद ये होता है कि कम से कम जानी जोड़े के मिलाप की, मतलब उनका दोबारा से इंटरेक्ट ना हो, ये इसका मकसद होता है कि उन्हें इतनी दूर भेज दिया जाए। और कहते हैं कि कोड़ा ऐसा होना चाहिए जो नया ज्यादा सख्त हो, और 100 कोड़े पड़ने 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 पर चमड़ी ही उधेड़ ना डाले या गोश्त नंगा ना हो जाए। ये भी साथ है कि आपकी जो सजा है वो भी बहुत नरम होनी चाहिए, वो जो कोड़ा है आपका नरम होना चाहिए। इसी तरह कोड़े मारने वाला जल्लाद, देखिए इस्लाम कैसा खूबसूरत मजहब है, छोटी छोटी मिन्यूट डिटेल्स भी अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो जल्लाद है वो भी कोड़े इतनी जोर से ना मारे कि ऐसे मालूम हो कि वो अपना कोई जाती इंतकाम ले रहा है, ना वो पीछे से दौड़कर पूरे जोर से कोड़े बरसाए, ना बिल्कुल आहिस्ता मारे कि मुजरिम को तकलीफ ही ना हो, बल्कि दरमियानी रवश अख्तियार करे। और दरमियानी रवश ये है कि 100 कोड़े खाने के बाद ना इसका गोश्त नंगा हो और ना ऐसा होना चाहिए कि वो 100 कोड़े खाने के बाद मर जाए या बेहोश हो जाए या नाउज बिला इसके बदन का कीमा बन जाए। फिर हम देखते हैं कि कोड़े बरसाते वक्त चेहरे और शर्मगाह को जरूर बचाए रहना चाहिए। बाकी कोड़े भी कभी किसी एक ही जगह, मसलन सरीन पर ना मारे जाएं, बल्कि बदन के मुख्तलिफ हिस्सों पर बांट कर मारे जाएं। और मर्द को ये सजा खड़े होकर और औरत को बैठा के दी जाएगी। मर्द का जिस्म नंगा हो तो भी ठीक है, मगर औरत का जिस्म मस्तूर होना चाहिए, अलबत्ता बदन पे कोई मोटा कपड़ा या
जो ऐसी चीज पहने जो उसकी सजा के असर को जायल कर सके। फिर देखते हैं कि अगर मुजरम कमजोर हो तो 100 कोड़ों की तादाद बिलकसाद भी पूरी की जा सकती है। इन्हीं के अगर वो इकट्ठे 100 कोड़े लगाने पे उसकी तबीयत खराब हो सकती है, तो 25-30 कोड़े जो है वो डेली के बेसिस पे लगा दी जाए। और बहुत ज्यादा कमजोर है तो एक झाड़ू वगैरह जिसमें 100 तिनके हों इसे सजा दे दी जाए ताकि हद पूरी की जाए। और इसी तरह अगर औरत हामला है या नफास में है तो सजा को उस वक्त तक मौखर रखा जाए जब तक कि वो औरत उस हालत से फारिग ना हो जाए। ठीक है जी, यानी कि अल्लाह ताला एक एक चीज को क्लियर करके बता रहे हैं कि क्या क्या होना चाहिए। जैसे हमने पढ़ा हुआ है हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का, कि एक दफा उन्होंने बड़ा गुस्से में थे जब उनका ताज तख्त सब कुछ चला गया, कंप्लीट आजमाइश के दौर में थे, तो उनकी कोई बीवी ने कुछ ऐसी हरकत की तो उन्होंने गुस्से से कहा कि मैं ठीक हूँ तो मैं 100 कोड़े मारूंगा। और जब वो ठीक हो गए तो फिर क्या हुआ कि वही हुआ कि 100 एक एक झाड़ू लाया गया जिसमें 100 तिनके थे, और वो उन्होंने अपनी बीवी को मारी और अपनी वो जो कसम थी वो चीज को उन्होंने पूरा किया। तो ये अल्लाह ताला रुख्सतें देता है आपकी नियत से, अखलास से, बात से, कि वो बात वो वाकई इस काबिल थी कि उसको रुख्सत दी जाती। अभी हम ना रजम की शरायत पढ़ रहे हैं। अब रजम की शरायत के लिए ये भी जरूरी है कि जो शादीशुदा हो वो अपनी बीवी से सोहबत कर चुका हो, और बाज स्कॉलर के नजदीक एक मुसलमान होना भी शर्त है, और जमियों पे इसका इतलाक ना होगा, यानी कि जो नॉन रिलीजन वाले नॉन इस्लाम वाले उन पे ये अप्लाई नहीं करेगा। और जो रसूल अल्लाह ने यहूदी जोड़े को रजम कराया था तो उसकी वजह ये थी कि इनकी किताब में यही सजा लिखी थी और उसका वो एतराफ भी कर रहे थे। अब कहते हैं कि मर्द को खड़े खड़े रजम किया जाए लेकिन औरत के लिए सीने तक गड़ा खोद कर इसमें इसे दाखिल करने को कहा जाता है, उसको रजम कहा जाता है। ये मैंने आपको डिटेल से बता भी दिया। अगर इंसान से कोई बेहया ऐसा जुर्म सरजद हो जाए जिस पे हद लागू होती है तो उसे चाहिए कि अदालत में जाकर एतराफ करने के बजाय अल्लाह के हुजूर तौबा अस्तगफार पे इक्तफा करे। अब आगे आता है कि इसी तरह अगर कोई शख्स किसी दूसरे को किसी गुनाह में मुब्तला देख ले तो इसे अपने मुसलमान भाई की पर्दापोशी करनी चाहिए, नहीं तो हुकूमत या हाकिम के पास जाके इसकी रिपोर्ट दर्ज कराए। इसी तरह अगर कोई शख्स किसी दूसरे को किसी कोई गुनाह करते देख ले तो यहाँ बेहतर कहा जाता है कि पर्दापोशी करे, ऐसा ना करे कि अदालत में या हाकम के पास इसकी रिपोर्ट कर दे या दूसरों को बताता फिरे। बहरहाल देखना यह है कि इस जुर्म का ताल्लुक हुकूक अल्लाह से है या हुकूक अल अबाद से ना हो। ठीक है जी, अगर कोई मुजरिम अदालत में जाके अपने जुर्म का इकरार करे तो काजी से ये तलकीन कर सकता है कि वापस चले जाओ, अल्लाह से तौबा करो, और उसको सजा मतलब बस अल्लाह से वो तौबा ही कर ले तो वो ही काफी हो जाती है। तो ये डिपेंड करता है कि वो मामला क्या है और जज आपका उस वक्त का क्या फैसला करता है। अब दौरे फारूकी में हद कजफ, इन्हीं के जना के सबूत के लिए 4 मोतबर आकिल बालिग मुसलमानों की शहादतें बहुत जरूरी है, और ये गवाही सिर्फ मर्दों की होगी जिसमें एक मर्द की बजाय 2 औरतों की गवाही काबिले कबूल होगी। और औरतों की गवाहियों का जो ताल्लुक है तो यहाँ पे क्लियर कट बताया गया, यानी कि एक मर्द के मुकाबले में 2 औरतें यहाँ पे बताया जाता है। और दौरे फारूकी में ऐसा वाक्य हुआ कि हजरत अबू बकर ने मुगीरा बिन शाबा गवर्नर बसरा पर जना की तोहमत लगाई और 3 गवाह भी पेश कर दिए, और इनमें से एक गवाह का बयान जो था मुबहिम होने के वजह पे सईदा मुगीरा सजा से तो बच गए लेकिन हजरत अबू बकर और उनके 2 साथियों को हजरत उमर ने कजफ की हद लगा दी, और तीसरा गवाह मुबहम बयान की वजह से बच गया था। ये बहुत से इसमें पॉइंट्स हैं जो यहाँ पे जना के सिलसिले में अल्लाह ताला ने यहाँ पे क्लियर कट ये सूरे नूर के में अल्लाह ताला ने बयान करके बयान किए हैं। अभी मेरा शुरू होना है और उससे पहले ये जना पे
जो इतने अल्लाह ताला ने क्लियर क्लियर बता दिया कि ऐसा करेगा तो उसको ऐसा होगा, तो ये सब चीजें अल्लाह ताला ने क्लियर बता दी हैं। और मुकदमे अदालत में आ जाने के बाद मुजरिम के हक में सिफारिश करना गुनाह कबीरा कहलाया जाता है। और आप ये देखें कि आजकल के जमाने में तो होता ऐसा ही है, अगर खुदा ना खास्ता रेपिस्ट पकड़ा जाता है तो फिर उसके सिफारिशी पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं, और ये आज हमने पढ़ा कि गुनाह कबीरा में आ जाता है। और आप ये देखते हैं कि जना का एक फरीक अगर अपने गुनाह का इकरार कर ले तो काजी उसे ये नहीं पूछेगा कि दूसरा फरीक कौन सा है, अगर इस पे पर्दा पड़ा रहे तो यही बात इस्लाम के मुताबिक है। यानी कि अब इस क्यूरोसिटी में ना पड़े कि उस रेपिस्ट ने किसके साथ रेप किया है, उसको आप उसका पर्दादारी कर लें तो वो ज्यादा बेहतर है। वही बात है कि आजकल का तो मीडिया मुझे तो ये नहीं समझ आती कि हमारा जो पाकिस्तानी मीडिया है खास तौर पे रेपिस्ट की बातों को ऐसे उछाल के और मसालादार बना के विद सीसी फुटेज बयान करेगा। लिटरली उस दिन मैं देख रही थी, वो एक खातून जो शिकार थी उसे पूछ रहे थे आपके क्या तासुरात थे, कितने लोग थे, इस कदर फजूल सवाल कर रहे थे कि मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था कि उस बेचारी के क्या तासुरात होंगे, आप किसके तासुरात पूछ रहे हैं, वो जो बेचारी विक्टिम बनी हुई है। तो यहाँ पे आप देखें कि वेस्ट में शायद इससे ज्यादा बुरे हालात हैं, लेकिन वो अपनी जिसको कहते हैं ना न्यूज में ऐसी चीजें लेकर नहीं आते। ये बेचारे हम पाकिस्तानियों का ही अलमिया है कि वो ये चीजें करके सिर्फ अपनी वो क्या कहते हैं रेट, जो रेटिंग की एक रेस है उसको बढ़ाने के लिए वो मिर्चे लगा लगा के ऐसे बातों को पेश किया जाता है। हालांकि ऐसी बातों को इन पे हद जाए करें और इनको इतना प्रोमिनेंट ना किया जाए। हाँ, जो रेपिस्ट मिलता है उसको अलग अलग सजा देनी चाहिए। औरत से अगर बिल जबर जना किया गया तो उस पर हद जारी नहीं होगी, यानी कि जो विक्टिम है। और इन तमाम बातों से पता चलता है, बहुत सी बातें हैं, कि इस्लामी कानून इस तलाश में नहीं रहता कि कोई मुजरम मिले तो उसे सजा दे डाली जाए, बल्कि उसकी कोशिश होती है कि मुजरम सजा से बच जाए। पहले तो वो मुजरम को खुद हदायत देता है कि अपना जुर्म किसी को ना बताएं, बल्कि डायरेक्ट अल्लाह से तौबा इस्तगफार करें। फिर माशरे के अफराद को हदायत दी जाती है कि अगर कोई शख्स किसी को जुर्म में मुबतला देख ले तो उस पर पर्दा डाल दे और किसी को आगे बयान ना करे। फिर काजी को हदायत देता है कि मुजरम को समझाएं और तौबा इस्तगफार की तलकीन करके इसे वापस भेजे। और फिर इसका कानून शहादत इतना सख्त है कि शायद ही कोई जुर्म शहादतों के बिना पे जो सबूत पे पहुंचता हो, तो काजी को हदायत देता है कि शहादत या मुजरम के इकरार में किसी तरह का शुबा पड़ जाए या मुजरिम अपने इकरार से मुनहरफ हो जाए तो इसे छोड़ दिया जाए। फिर वो मुजरिम की हालत देखता है, आया वो सजा के काबिल भी है या नहीं। बहरहाल इसमें बहुत कुछ है। तो अब ये मुजरमों को इस आयत में जो बताया गया आयत नंबर 2 में कि मुजरमों को ये सजा बदनी सजाएं सरे आम दी जाएं ताकि उन्हें अपने किए पे ज्यादा शर्मिंदगी हो और ये दूसरों के लिए इबरत का सबक बने। दिस इज द पॉइंट, इस पॉइंट पर आना चाहिए। अब ऐसे इस्लामी माशरे के मुकाबले में उन लोगों पर नजर डालना जरूरी है जो इस्लामी सजाओं को वैश्याना करार देते थे। अब कुछ जो क्रिटिक्स है ना इस्लाम के, वो कहते थे कितना वैशी माशरा है, किस तरह सबके सामने कह रहा है सजा दिए जाए। तो ये अब अगर हम वेस्ट को लोगों को देखें तो आप देखें उन्होंने ऐसे टॉर्चर सेल बनाए हुए हैं कि अगर आप सोचे सुने तो आपकी रूह कांप जाए। उनको इतना जुल्म किया जाता है तंग और तारीख कोठरियों में कि किसी को कानों कार खबर नहीं होती, इतना उनको टॉर्चर किया जाता है। और पुलिस जो होती है उनको मुलजमों को मार मार के हलकान कर देती है। तो इसकी मिसाल बिल्कुल वैसी है जैसे मौजूदा हुकूमत के मुहज्जब लोग दूसरा निकाह करना तो जुर्म समझते हैं मगर हराम तरीकों पे 20 उन्होंने कीप रखी होती है, जिनको आप स्लट्स कहते हैं। तो इस्लाम जो हलाल तरीके से 4 बीवियों की इजाजत देता है उसकी वो मजाक उड़ाते हैं। नाउज बिल्ला वमा अलैना इल्लल बलाग सुभानक अल्लाहुम्मा वबिहमदिक नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु अलैक। वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दुरूद पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आला मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नाका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम इन्नाका हमीदुल मजीद।